अरे देखो देखो, ये दोनों बच्चे चिंटू बेटा और मिंटू बेटा आज तो दोनों बहुत खुश लग रहे हैं। क्या बात है चिंटू, क्या बात है मिंटू, बताओ आज तुम इतने खुश क्यों लग रही हो। अरे देखो देखो, आज तो चिंटू मिंटू बहुत सुंदर लग रहे हैं। देखो नहा धोकर कितनी अच्छे से बैठे हुए हैं। अरे देखो देखो, आज तो चिंटू मिंटू का घर बहुत प्यारा लग रहा है। अरे देखो ये कितना सुंदर लग रहा है। आज तो इन दोनों ने अच्छे से सफाई की है। चलो चलो चिंटू मिंटू बताओ, तुमने आज इतनी अच्छे से घर की सफाई कैसे की है। अरे वाह, देखो देखो, आज तो चिंटू मिंटू ने अपने दूध की बोतल भी फिनिश कर दी है। अरे देखो चिंटू मिंटू, क्या बात है आज चिंकी की दो दोस्त आने वाली है। अच्छा चिंटू मिंटू, तो ये बात है, तभी तुम दोनों आज इतने अच्छे से तैयार हुए हो। अरे अरे, चलो चलो आगे देखते हैं आगे क्या है। अरे वाह, ये देखो भाई, चिंटू मिंटू के बागीचे में तो बहुत सुंदर सुंदर फूल खिले हैं। और देखो आज इन दोनों ने इनकी अच्छे से सफाई भी की है। अरे वाह चिंटू मिंटू, बहुत बढ़िया। देखो देखो बच्चों, ये पिंक कलर के फ्लावर लगे हुए हैं। और देखो इससे आगे ये ब्लू कलर के फ्लावर खिले हुए हैं। और देखो इससे आगे ये पिंक कलर के फ्लावर खिले हुए हैं। बहुत बढ़िया चिंटू मिंटू, ये फ्लावर तो तुम्हारे घर से मैच करते हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया, ये तो बहुत अच्छे लग रहे हैं। चलो चलो आगे देखते हैं। अरे अरे देखो, यहाँ पर तो बहुत सारी कारें रखी हुई है। अरे देखो ये तो 4 कारें हैं। इनमें से चिंटू की कौन सी कार है। देखो देखो, ये ब्लैक कलर वाली चिंटू की कार है, ये येलो वाली कार मिंटू की कार है, और ये ब्लू वाली कार चिंटू की मम्मी की कार है, और ये ग्रीन वाली कार चिंटू के पापा की कार है। वाह, बहुत बढ़िया। अरे देखो देखो, यहाँ पर तो हमारे चिंकी बेटा बैठी हुई है। देखो ये हमारी चिंकी की अलमीरा है। अरे वाह, ये तो बहुत सुंदर है। और देखो देखो, आज चिंकी कितनी खुश लग रही है। और देखो उसका सोफ़ा कितना अच्छा लग रहा है। अरे अरे, वो खुश तो इसलिए है क्योंकि उसकी 2 सहेली आने वाली है। चलो चलो आगे देखते हैं। अरे चिंकी, सीधे बैठ जाओ। हाँ हाँ, अरे इस तरह उछलो मत, मुझे पता है आज तुम बहुत खुश हो। वाह, बहुत बढ़िया। देखो देखो, ये तो चिंटू मिंटू की अलमीरा है। अरे वाह, ये तो बहुत सुंदर है। देखो देखो बच्चों, चिंटू मिंटू की अलमारी कितनी प्यारी लग रही है। अरे अरे, देखो देखो भाई, ये 2 कुर्सियाँ किस लिए रखी हुई है। अरे चिंकी बेटा, ये दोनों कुर्सियाँ किसके लिए है। अरे ये तो मेरी दोनों सहेली के लिए है। अच्छा अच्छा, चलो बहुत बढ़िया। अरे देखो चिंकी बेटा के पास तो बहुत बड़ी कार है। अरे वाह, तुम्हारी कार तो बहुत सुंदर है। अरे देखो देखो, चिंकी बेटा के पास तो एक छोटी वाली कार भी है। वाह, ये कार भी बहुत प्यारी लग रही है। अरे वाह, देखो देखो, चिंकी के पास तो 2-2 कारें हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया चिंकी। चलो आगे देखते हैं आगे क्या है। देखो चिंकी बेटा कितनी खुश लग रही है। अरे वाह, बहुत बढ़िया। चलो चलो बच्चों, अब हम चिंकी की मम्मी के पास चलते हैं। अरे अरे, चिंकी की मम्मी यहाँ पर क्या कर रही है। अरे देखो, ये भी आज बहुत खुश लग रही है। अरे चिंकी की मम्मी, आज तुम खाने में क्या बना रही हो। अरे देखो, मैं यहाँ पर आलू की सब्जी बना रही हूँ। और देखो इधर पर मैंने बहुत सारे फल काटे हुए हैं। अच्छा, तो ये किस लिए काटे हुए हैं। अरे आज हमारे चिंकी बेटा की 2 सहेली आने वाली है, तो बस उसी के लिए ये सब कर रही हूँ। अरे वाह चिंटू मिंटू की मम्मी, आप तो ये बहुत बढ़िया कर रही है। चलो अच्छी बात है। चलो चिंकी की मम्मी, मैं इतना चिंटू मिंटू के पास जाती हूँ, देखूँ तो वो क्या कहे। उनकी आवाज़ आ रही है, वो पता नहीं क्यों उदास बैठे रहते हैं। हाँ हाँ ठीक है, तुम जाके देख आओ वो क्या कर रहे हैं। अरे चिंटू, अरे मिंटू, क्या हुआ, तुम दोनों इतने उदास क्यों बैठे हो। बताओ मुझे क्या हुआ, मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। वो चिंकी की सहेली जो हमारे घर आने वाली थी, उनकी कार रास्ते में खराब हो गई है। और देखो वो अभी रास्ते में ही है, और वहाँ न जाने कितने सारे जानवर भी होंगे। तो देखो देखो, पता नहीं वो कैसी होंगी और बहुत घबरा रही होंगी। अरे चिंटू मिंटू, तुम टेंशन ना लो, ट्रैक्टर वाले भैया हैं ना, वो हमारी मदद करेंगे। चलो चलो, हम ट्रैक्टर वाले भैया से पता करते हैं, क्या वो हमारी मदद करेंगे। अरे हाँ हाँ, जल्दी से पता करो। देखो चिंकी की सहेलियाँ दोनों रास्ते में ही हैं, और वहाँ पर उन्हें जंगली जानवर न खा जाए। अरे हाँ चिंटू मिंटू, तुम टेंशन न लो, हम उनसे पूछ कर आते हैं। अरे देखो, ये रहे ट्रैक्टर वाले भैया। अरे ट्रैक्टर वाले भैया, क्या तुम चिंटू मिंटू की मदद कर सकते हो।
अरे हाँ, ज़रूर ज़रूर, मैं तो चिंटू मिंटू की मदद कर सकता हूँ। और देखो, चिंटू मिंटू तो बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हैं। अरे हाँ ट्रैक्टर वाले भैया, जल्दी जल्दी से हमारे चिंकी की सहेलियों को घर ले आओ। पता है उनके रास्ते में कार खराब हो गई है और वो न जाने किस हाल में होंगी। अरे बच्चों, तुम टेंशन न लो, हम है ना, हम दोनों को घर सही सलामत लेकर आएंगे। ठीक है ट्रैक्टर वाले भैया, तो जल्दी चलिए। अरे अरे हाँ, चलता हूँ। अरे रुको ट्रैक्टर वाले भैया, देखो देखो, हम चिंकी की सहेलियों के पास पहुंच गए। अरे अरे, ये देखो, ये है चिंकी की दोनों सहेलियां। अरे वाह, ये दोनों कितनी प्यारी लग रही है। देखो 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 बच्चों, इस ब्लू वाली का नाम तो रिंकी है और इस येलो वाली का नाम पिंकी है। देखो देखो, ये दोनों बहने बहने हैं। एक का नाम रिंकी और एक का नाम पिंकी। अरे वाह, इन दोनों के नेम भी बहुत अच्छे हैं। चलो चलो। अरे देखो देखो, ये ट्रैक्टर वाले भैया तुम दोनों को लेने आए हैं। पता है, तुम दोनों को चिंकी के भाई चिंटू मिंटू ने लेने भेजा है। चलो चलो, आराम से ट्रैक्टर में बैठ जाओ। अरे वाह, बहुत बढ़िया। चलो चलो पिंकी, अब तुम भी बैठ जाओ। अरे हाँ हाँ, मैं भी बैठ जाती हूँ। अरे हाँ पिंकी, आराम से बैठो। अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो देखो, इन दोनों की ड्रेस तो बहुत प्यारी लग रही है। अरे वाह, चलो चलो। अरे रिंकी, अरे पिंकी, क्या तुम दोनों सही से बैठ गए हो? हाँ हाँ, हम दोनों बिल्कुल सही से बैठ गए हैं। तो फिर ट्रैक्टर वाले भैया, अब जल्दी चलो। हाँ हाँ ठीक है, अभी चलता हूँ। अरे अरे, रुको ट्रैक्टर वाले भैया, देखो देखो, चिंटू मिंटू और चिंकी का घर आ गया है। चलो चलो, अब चिंकी मिंकी को धीरे धीरे नीचे उतार दो। अरे देखो, यहाँ पर हमारे चिंटू मिंटू और हमारी चिंकी बिटिया कितनी खुश हो रही है, क्योंकि हमारी चिंकी बिटिया की तो आज दो दो सहेली घर पर आई हुई है। अरे वाह, आज तो चिंकी और रिंकी और पिंकी तीनों बहुत खुश लग रही है। अरे चलो, पहले हम रिंकी को नीचे उतारते हैं। अरे रिंकी, चलो चलो, धीरे धीरे से उतर जाओ तुम। अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो देखो भाई, रिंकी तो उतर गई आराम से। चलो चलो, अब हम पिंकी को नीचे उतारते हैं। अरे पिंकी, चलो चलो, तुम भी नीचे उतर जाओ। अरे वाह, आराम से। अरे वाह, बहुत बढ़िया। अरे देखो देखो, चिंटू मिंटू यहाँ पर रिंकी और पिंकी से क्या पूछ रहे हैं। अरे रिंकी, अरे पिंकी, तुम दोनों को रास्ते में कोई तकलीफ तो नहीं हुई है ना? अरे नहीं नहीं चिंटू मिंटू, हमें क्या तकलीफ होती, पता है, हमें तो ट्रैक्टर वाले भैया बिल्कुल आराम से लाए हैं। अच्छा, चलो ठीक है। अब चिंटू मिंटू और रिंकी पिंकी ट्रैक्टर वाले भैया को थैंक यू बोलो, क्योंकि वो रिंकी पिंकी को घर पर लाए हैं। अरे हाँ ट्रैक्टर वाले भैया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने चिंकी की फ्रेंड रिंकी और पिंकी को घर लाए हैं। ठीक है बच्चों, मैं चलता हूँ।
तो बच्चों, अगर आपको चिंटू मिंटू की कहानी अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक कर देना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।